السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيأتيكم أقوام من بعدي يطلبون العلم فرحبوا بهم وحيوهم وعلموهم وقال عليه الصلاة والسلام إن هذا القرآن تَرْفُهُ بِأَيْدِيكُمْ فَتَمَسَّكُوا بِهِ فَإِنَّكُمْ لَنْ تَضِلُّوا وَلَنْ تَهْلِكُوا بَعْدَهُ أَبَدًا أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم آج کے اس سبھا کے سبھاپتی صاحب اپستھت علماء کرام نوجوان ساتھیوں بھائیوں بزرگوں دوستوں اور میرے پیارے بچوں آپ کے اس مدرسے کا یہ سالانہ پروگرام اور جلسہ جس کے لیے آپ لوگوں نے مجھ کو دعوت دی خاص کر کے اوئے مدرسہ محتمیم حضرت مولانا عجیب الدین صاحب تائن اوئے مدرسہ کہانی آرباد اچ کے اپنا رار علاقار دوئی تین جن عالم علماء اے مدرسر کہانی ہمارے سامنے بیان کرسوں سب تکی پرتھم ہوتا ہوئے لو کہ کامیاب انسان وہ ہے جو سامنے دیکھتا ہے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھتا ہمرا آگے جائتا منزل آہو بہت دور آسے हमको आगे बढ़ना है यदि बार बार पीछे उलट कर देखेंगे गुजरा हुआ जमाना माजी को याद करेंगे तो आगे बढ़ना और तरक्की करना मुश्किल होगा। आगे जरा ए मदरसा कमेटी असला বা শিক্ষক আসলা সবর আমি শুক্রিয়া আদা করতেছি কে আলহামদুলিল্লাহ এ মাদ্রাসাকে উনারা বাকি রাখছেন আর আজকে আপনারাকে আল্লাহ তাআলা মৌকা দান করছে আপ লোক ইস মাদ্রাসে কো আব আগে লেকর যায়েঙ্গে আগে বড়ায়েঙ্গে और ए मदरसा
इंशाअल्लाह पूरा बराक बेली पितरे आर तरक्की कोरिया पूरा आसामिर भितरे इंशाअल्लाह एक नंबर मदरसा हो। किंतु शर्त आसे अपना रार सहयोग अपना रार ताउन अपना रार मदद और अल्हम्दुलिल्लाह अपना रार संपर्को मदरसा लोगे आगे का की बेशी हो से इंशाअल्लाह अल्लाह वादा करसो والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا अल्लाह रास्ता जो खिदमत करता है मेहनत करता है अल्लाह उसके लिए रास्ता खोल देता है, अल्लाह तरक्की देता है आगे बढ़ाता है। बड़ो खुशी होता कि अल्हम्दुलिल्लाह एक जन हाफिज आज के दस्तारबंदी से মাঝে দুই বছর লকডাউনের বছর তারপরে একজন হাফিজকে হিফজে কোরআন কমপ্লিট করার পরে দস্তারবন্দি যে দেওয়া হয়েছে যে পগড়ি দিয়া গেয়া এ বড় খুশির কথা। আমার ভাইও বুজুর্গ আর দোস্ত আজকের যে ওয়াজটা আসলে মাদ্রাসার ওয়াজ মাদ্রাসা কি আর আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের জামানা মাদ্রাসার সিস্টেম কি আসলো একবারে মুখতসর হিসাবে এক দুইটা কথা আমি আপনার সামনে বয়ান করতাম। আমার ভাষা যেহেতু পুরা বাংলা নাই পুরা সিলেটি নাই মাঝে মাঝে হিন্দি উর্দু মিক্স করিয়া আমি চেষ্টা করতাম কি আমি কোরআন হাদিসের কথা আপনারা সামনে ওই রকম পেশ করবো কি আল্লাহ আমরা সবকে বুঝার তৌফিক দান করো আর সমস্ত কথার উপরে ইনশাআল্লাহ হামলোগ আমল করনে কি কোশিশ করেনগে করব তো ইনশাআল্লাহ ইনশাআল্লাহ। আমার ভাই ও বুজুর্গ আর দোস্ত আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম जब मक्का में आपका जन्म हुआ 40 बच्चर पूरे अल्लाह ने आपको नबी बनाया ओई जमानत तारीखे किताबे भित्रे लिखा से के मक्का शहरे भित्रे मात्र 17 जन मानुष ओला असला जो लिखना पढ़ना जानते थे और कोनो मानुष ना तो लिखना जानता था और न ही कोई किताब पढ़ना जानता था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबुव्वतेर 13 बच्चर बादे हिजरत कोरिया ताइन मदीना तशरीफ आनसों मदीनार हालत मक्का तकी बेशी बुरा पूरा मदीनार भित्रे मात्र 11 जन मानुष ओला असला जो लिखना पढ़ना जानते थे बाकी किसी के पास शिक्षा नहीं था कोई पढ़ना लिखना नहीं जानता था एडुकेटेड शिक्षित मानुष नहीं ओई जमानत अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान करसो तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम मशहूर हदीस इल्म हासिल कोराटा समस्त मुसलमानेर उपरे जरूरी महिला पुरुष सेले में बच्चा बूढ़ा जवान सब उपरे इल्म हासिल कोराटा जरूरी ऐलान कर सुन और ऐलान करार पोरे मक्का एक बाड़ी असला एक घर था दारे अरकम वहां पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिक्षा देने का शिक्षा हासिल करने का व्यवस्था और इंतजाम किया। मक्का तक की हिजरत कोरार पोरे जो लोग हज करने के लिए गए उन्होंने मस्जिद नबवी में देखा होगा कि रोजे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल पास में लगा हुआ एक ऊंची सी जगह है परा 15-20 फीट होगो उस जगह का नाम सुफा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में
প্রায় 400 সাহাবাই কেরাম আর একটা কিতাবের ভিতরে লিখা আছে যে প্রায় 900 সাহাবাই কেরাম সুফা মে রহকর ইলম আর শিক্ষা হাসিল করতে থে। বহুত সাহাবাই কেরাম ওলা আসলা কে যার কোনো ঘর নাই বাড়ি নাই খাবার কোনো জিনিস নাই ভুখ লাগতি থি পানি পি লেতা থা ভুখ লাগতি থি গাছ কা পত্তা তোড়কর চবাকর পানি পিতা থা ভুকা রহতা কিন্তু ইলম আর শিক্ষা হাসিল করতা থা। একজন সাহাবী আসলা হযরত উবাদা ইবনে সামিত রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু টাইম ডেলি কে ডেলি রাত কে সময় মে রাত কে টাইম মে 80 জন সাহাবা জো ছাত্র থে উনকো লেকর আপনে ঘর মে জাতে থে। উনকি ওয়াইফ উনকি বিবি উনকে ঘর কি মহিলা 80 জন ছাত্র কে লিয়ে খানা রেডি করতি থি আর সাহাবে কেরাম 80 জন গিয়া উনো রাত কে টাইম মে খানা খাতে থে। আর কোই একজন সাহাবার নাম কিসি কে ঘর মে এক কিসি কে ঘর মে দো আর জব খানা নহি মিলতা থা ভুকা রহতে থে কিন্তু শিক্ষা হাসিল করতে থে ইলম হাসিল করতে থে। মক্কা পরায় মানুষ কে পাস একটা দুইটা দশটা বিশটা খজুরের গাছ জব খজুর পক জাতি থি ফল তোড়তে থে তো জিসকে পাস বেশি ফল হোতা থা वो एक गुच्छा फल का खजूरे पूरा एक का गुच्छा लिया मस्जिद नबवी में लकड़ी का दो पिलर था वहां एक रस्सी लगा हुआ था और वो खजूर लाकर लटका देते थे। किसी सहाबी को भूख लगती एक खजूर तोड़ते थे खा लेते थे पानी पी लेते थे। कभी दो खजूर तोड़ते खा लेते पानी पी लेते। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओए मदरसा मुहतमी आजकल के रिसाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मदरसे के शिक्षक और उस मदरसे के जिम्मेदार सेक्रेटरी मुहतमी जो भी कह लीजिए वो आकर चेक करते थे कि जिसने खजूर दिया है ये किस क्वालिटी का खजूर है। एक दिन अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए आपके हाथ में एक डंडा था लाठी थी असा था उस लाठी से खजूर को मारा फल को एक का खजूर टूट कर नीचे गिरा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर को हाथ में लिया और देखा पूरे टाइम कोयला के एक खजूर का तो एक बारे लो क्वालिटी खजूर एक बारे कम दामी खजूर जे मानुष का ए लो क्वालिटी खजूर दिसे हे तो भालो क्वालिटी खजूर दीते पर लो किंतु भालो क्वालिटी का ना दिया लो क्वालिटी खजूर दिसे जन्नत उना के लो क्वालिटी फल फ्रूट पेश कराओ दो जन्नत में जाने के बाद उसको भी कम दामी और लो क्वालिटी का फल फ्रूट खाने के लिए मिलेगा। इतना ख्याल रखते थे आप लोग। अल्हम्दुलिल्लाह मैं जिस घर में जिस बाड़ी में था वहां से मैं सुन रहा था माशाल्लाह खूब बेसी बेसी अपनारा दान खैरात कुरसोन अल्हम्दुलिल्लाह चंदा दी सुन हमारे मौलाना साहब मौलाना अबुल हुसैन साहब मैंने अपने सामने देखा कि दूरे दूरे तक ही फोन कोरिया कोई सोन कि हमार 1000 टका कोई दुक्का हमार 2000 टका कोई दुक्का माशाल्लाह बड़ो खुशी होता কিন্তু ওই হাদিস শোনার পরে আপনারা দিলের ভিতরে একটা খেয়াল আইতে লাগে যে আমার হাইসিয়ত যদি 5000 দেওয়ার আসে আমার ক্যাপাসিটি যদি 5000 এর আসে আর আমি যদি 500 টাকা দান করছি কিয়ামতের দিন আমি যতটুকু ফল ফ্রুট জান্নাত পাইতে লাগে ততটুকু আমার বাটো মনোকোই কম হবে। अपनी हैसियत और अपनी कैपेसिटी के एतबार से हिसाब से दान खैरात कीजिए
हिफ्ज करने वाले, इल्म और सिक्का कुरान हदीसे सिक्का हासिल करने वाले छात्रों की ख्याल और उसके खाने पीने का इंतज़ाम कीजिए। अल्लाह ताला इस दुनिया में भी बरकत देगा और मुरार पोरे तो इंशाल्लाह ऐसे ऐसे उसका कोई हिसाब नहीं, उसको कोई बयान नहीं कर सकता। सुफा के छात्रों का ये हाल था। तारपोरे एक का हदीस हमें अपना रार सामने पाठपुर से ए हदीसे रावी अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोता अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु शागिर हजरत मोहम्मद इब्ने नहीं हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह शागिर्द छात्र नाम ओलो इस्माइल इब्ने मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह इस्माइल इब्ने मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह कोई सुन इब्ने मादा शरीफ रिवायत तन कोई सुन कि हमरा कोई एक जन छात्रो असलम और हमरा हुजूर हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह तन बीमार पड़सन बहुत बेसी बीमार हमरा हुजूर के देखर दुन्ने उनार बारिद गेसी जावर पोरे हमरा देखसी कि हुजूरे रूम का एक बारे हुरू हुजूर का कमरा एक बारे छोटो और छात्रों संख्या का बेसी भाई इधर में बहुत जगह है यदि अपना रहा उन्हों खड़ा सुन यदि खराब लगे ना तो उन्हों बहुत जगह से उन्हों आइए बोल ले भलो सारा उन्हों आइए उन्हों आइए खैर ते हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह बीमार उनार देखार जन्य उनार कोई एक जन छात्र उनार बाड़ी गेसो जावर पोरे देखसोन के हुजूरेर बाड़ी और हुजूरेर रूम का एक बारे छोटो और छात्रों संख्या का बेसी ओई समय हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह नीजर पांव अपने शरीर को छोटा कर लिया समेट लिया ताकि बेसी छात्रों को अपने रूम में जगह मिल जाए। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह उनार जे छात्रों असला उना के कोई सुन के अमी बीमार और तुमरा अमार छात्रों अमार देखर जुन्ने अमार बाड़ी आई सुन ओई रकम अमरार जे हुजूर हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ताइन बीमार असला और उनार अमरा को एक जन छात्रों हम लोग अपने हुजूर को देखने के लिए उसके घर में बाड़ी में गए जावर पोरे अमी देखसी के जे रकम अमार रूम का छोटो आसे ओई रकम अमार हुजूर हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु रूम का एक बारे छोटो और अमरा छात्रों संख्या का बेसी हुजूरे ओ समय निजर पांव और अपने शरीर को समेट लिया और रूम में थोड़ा बेसी जगह बनाया कि छात्रों को उसमें जगह मिल जाए और अंदर में आकर बैठ सके। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करला कि ओ अमार प्रिय छात्रों आज के अमी बीमार तुम्ही अमार देखर जन्ने अमार बाड़ी आईसोन ओई रकम अमार उस्ताद हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हीं बीमार असला अमरा उनार छात्रों अमरा बीमारी के देखर जन्ने नबी जी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एर बारिद केसी उनो जावर पोरे देखसी के जे रकम अमार रूम टा छोटो आसे ओई रकम नबी जी रूम टा एक बारे छोटो और अमरा छात्रों संख्या टा बेसी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पैर को अपने शरीर को समेट लिया छोटा कर लिया और बेसी से बेसी छात्रों को रूम में जगह ली। ओई समय अमर भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों जे हदीस असल बयान करा और असल जो हदीस बयान करना है वो ये है उन समय अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारी इयादत करने को तो कुछ सवाब पावा जाए एक कोता का बयान कर सुनना को तो कष्टो असला निजर कष्टो का बयान कर सुनना छात्रों देखत आई सुन देखा आईने को तो सवाब पावा जाए एक कोता का बयान कर सुनना ओय समय अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकता कोता बयान कर सुन के ओ अमार छात्रो ओ सहाबे किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईने जमात
अमी तुमार हुजूर तुमरा अमार छात्रो अमी तो दुनिया तक ही जैनू गया और कोई एक दिन बादे दुनिया तक ही अमी जैनू गया अमार जावर कोरे तुमरा हुजूर तुम लोग शिक्षक बनोगे तुम लोग टीचर बनोगे जब तुम शिक्षक बनोगे इन्नहु सयातीकुम अक्वामुम मिन बादी यतलुबून अल-इल्म तुमरार खासे दूर दूर तक ही देश विदेश तक ही मुसलमान छात्रों आएगो आर उनार आवार मात्र एकता उद्देश्य इलिम हासिल करा इलिम हासिल करार जुन्ने दूर दूर से स्टूडेंट आएगा तलबा आएगा छात्रों आएगा जब दूर दूर से स्टूडेंट आएगा उस टाइम में तुमरा तीन का जिम्मेदारी अमार भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों कोनो कोनो इलाका आज के तक को एक बच्चों आगे पाबंदी लगाई सुन अमी जानी आसामेर मदरसा ना स्टेटर अमी नाम कोई तेसी ना एक स्टेट वो स्टेटर कोई एक का मदरसा बैंड कर सुन कि उमुक स्टेटर छात्रों आए अमरा एडमिशन दीता मना उमुक स्टेटर छात्रों आए अमार मदरसा पढ़ार सुजुग दीता मना सुजुग दीतम ना ओई रकम आसामेर भितरे एकटा मदरसा आसे आमी नाम कोइयार ना अपर आसामो ओई मदरसार सदर साहब प्रेसिडेंट साहब ओई मदरसार जे प्रेसिडेंट साहब ताइन कोई सुन के अमार गांवेर मदरसा अमार महल्लार मदरसा और अमार मदरसा दुबड़ी तकी ग्वालपाड़ा तकी छात्रों आइया इलिम हासिल करे और टाका पैसा अमरा खरच करे ना अमार मदरसा दूरे छात्रों रे अमरा एडमिशन दीतम ना दूर दूर से जो छात्रों आएगा उनको हम एडमिशन नहीं देंगे हमारा टाका पैसा है गांव के लोगों का टाका पैसा है गांव का छात्रों होगा तो हम पढ़ाएंगे दूर से अलग अलग ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से आएगा तो हम उनको एडमिशन भर्ती नहीं देंगे अमार भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों अपना रार मदरसा ओई मदरसा बालिया मदरसा प्रेसिडेंट हो बा मुहतमिम साहब हो बा शिक्षक हो बा कमेटी मानुष अपना रा जिम्मेदार मानुष हो खबरदार खबरदार कोनो दिन ए फासिद ख्याल ए गलत ख्याल दिमागे भितरे आइतो ना दूर से बच्चा आएगा अगर कोई लवर आसाम से आता है अपर आसाम से आता है मिडिल आसाम से आता है इंशाल्लाह उसको इस मदरसे में एडमिशन मिलेगा इंशाल्लाह ओई मदरसा उनार भर्ती ओई बो और कोनो दिन एक होता का कोई बना ना ना कासा पैसा अमरा दिया और दूरे तक ही आइया इलिम हासिल करतो नहीं अमरार सेले उनो इलिम हासिल करबो अमरार गांव इलाकार सेले उनो इलिम हासिल करबो दूरेर छात्रर उनो कोनो सुजुग ना कोनो दिन ओला कोई बना अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बच्चे जब स्टूडेंट इल्म हासिल करने के लिए आए तो तुमरा ऊपर तीन का जिम्मेदारी आप लोग भी मदरसे के साथ संपर्क को रखते हैं ए गांव और आसे पासे गांवेर अपना रा अल्हम्दुलिल्लाह सब जिम्मेदार ते ए तीन का होता अपना रा ख्याल रखना नंबर एक जब बच्चे आए इल्म हासिल करने के लिए तो फरहिबू बिहि स्टूडेंट को आगे बढ़कर उसका इस्तकबाल करो वेलकम कहो स्वागतम कहो मरहबा भलो इसे तुम्ही अमार मदरसा आइसो आओ अमार मदरसा आइया तुम्ही पढ़ो जो तो टुक सामान लागे अमी दिमू अमरा सब मिलिया तुम्हार जरूरत के पूरा करतम कोनो कोनो समय ओला देखा जा ना ए सत्रों के अमरा रखतम ना ए इलाका छात्रों ना अमरा रखतम ना बाबा ना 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 दिखरे आ रही हो ना जाओ उन्हों आर जगह उसे ना अमार मदरसा आर जगह ना खबरदार कभी भी ऐसा नहीं बल्कि जो भी बच्चा पढ़ने के लिए आए है जो भी ऊपरे क्लासों पारे ना पढ़ते पारे ना ते एक टुक नीचे कर दो का एक क्लास नीचे कर दीजिए और एक क्लास नीचे कर दीजिए किंतु जहाँ तक हो सके अल्लाह जितना कैपेसिटी दिया है बच्चों को छात्रों को अपने मदरसे में पढ़ने का सुजुग देना है चांस और मौका देना है फरहिबू बिही वेलकम कहना है स्वागतम कहना है नंबर एक नंबर दो वहयूहुम स्टूडेंट आइले
आगे तुम ही सलाम को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह बाबा भलो ऐसे तुम्हार बाड़ी को था तुम्ही कौन जगह तक आईसो आगे कौन मदरसा पढ़सो आओ तुम्हार एडमिशन अमार मदरसा होइबो तुम्ही ओनो थाकियो ओनो करियो भलो खानी होइबो आज सब जिनिस गुला तुम्ही इंतजाम करो तुम लोग उसको सलाम करना किसको कह रहे हैं सहाबे किराम हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु उतो बड़ो सहाबी हदीस जो तो टुक रिवायत और हदीस आसे सब तक बेसी हदीस बयान करने वाला हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु उतो बड़ो इल्मी सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि स्टूडेंट आने वाले छात्रों को तुम लोग सलाम करना आजकल पराय देखा जा मदरसा भीतरे अल्हम्दुलिल्लाह छोटो छोटो छात्रों के शिक्षा देवा हो इल्म देवा हो छोटो छोटो छात्रों के डेली तरबियत कराओ कि बाबा मदरसा तक ही बाहरे गेले कोनो मुरब्बी मानुष के जो देखो दूर तक ही तुम्हें सलाम करियो दूर तक ही तुम्हें सलाम करियो सलाम करने सवाब होइबो और उन्हीं जवाब दिले उना दिले भीतरे तुम्हार प्रति एक का मोहब्बत बेसी होइबो किंतु ये छात्रों तो छोटो छोटो दस बच्चों बारह बच्चों और से ले कोनो कोनो समय भूल हो जाता है वो भूल जाता है उस्ताद ने उसको शिक्षा दिया कि जब रोड पर जाओ और लोगों को आते हुए देखो तो तुम दूर से सलाम करना किंतु छोटा बच्चा है कोनो कोनो समय सलाम करना भूल जाता है एखन एक जन मुरब्बी साहब हाजी साहब आगे तक सामने तक ही आई सुन आर छात्र सलाम करते पारसे ना बुली गेसे सलाम करसे ना ते ओला राग निजर समस्त काज सारिया आगे मदरसा आइबा मदरसा आइबा ए मदरसा सिक्को केरेबा खानो तुमरा कोनो अदब तैनी तहजीब नैनी तमीज नैनी सिक्का किता सिक्का देते सो तुम्हार छात्र अमार सामने तक ही गेलो और अमार सलाम दिसे अमार सलाम दिसे ना मेरे भाइयों अल्लाह के वास्ते ये छोटे छोटे बच्चे हैं आठ साल दस साल बारह बच्चर का ये लड़का है हम लोग भूल जाते हैं ये छोटा बच्चा अगर भूल गया आप तो हाजी साहब है अपना बयस तो बेसी आसे उनारा तो मासूम गैर मुकल्लफ आबो उनार उपरे सलाम करा का जरूरी ना बस सलामे जवाब देवा जरूरी ना उनार उपरे नमाज फरज ना छोटो आसे हे जुदी बुली गेसे अपनार बयस तो बेसी आसे सलामेर सवाब उनी जुदी पाइबो आमी जुदी सलाम करीते आमी किता सलाम पाइता सलामेर जवाब सलामेर सवाब पाइतम नहीं अमियो तो सवाब पाइनु हे जुदी अमार सलाम फुरसे ना अमी बिल्कुल दूरे तकी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह बाबा बाला सुनी एक दिन जो दी आप उसको सलाम कर देंगे एक दिन जो दी आप उसको सलाम कर देंगे तो अचानक आपको दूर से देखेगा और अपना सलाम का उनके याद आएगो और कोनो दिन ए मिस्टेक करतो ना कोनो दिन आप मिस्टेक होतो ना आप सलाम कीजिए उसको दारुल देवबंदर उस्ताद शेखुल हदीस और दारुल देवबंदर प्रिंसिपल असला हजरत मुफ्ती सईद अहमद पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह बड़ो उच्च दर्जार मुहद्दिस असला उनार एक बहुत भालो आदत इमने तो आदत सब भालो किंतु खास करिया एक आदत कि वो अमरा जमाना रिक्शा पर बैठकर अपने घर से दारुल उलूम देवबंद हदीस पढ़ाने के लिए आते थे कभी कभी वो पैदल भी आते थे चलकर आते थे अमरा मशवरा कोरिया एक जगत खड़ा रोता कि आज के आगे अमरा सलाम करूँ हुजूरे सलाम देवार आगे आगे अमरा सलाम दीता किंतु सोचते रह जाते थे और हुजूर दूर से कहते थे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह दारुल देवबंदर शेखुल हदीस और मामूली छात्रों को वो सलाम करते हैं आज हम लोग हैं कि एक छात्रों जो भी सलाम नहीं करता है तो फौरन उसकी शिकायत लेकर मदरसे में आ जाते हैं मेरे भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों वो बच्चा है उसको सिखाना उस्ताद की जिम्मेदारी उसको शिक्षा देना गाँव समाज के जो मुरब्बी लोग हैं उनकी भी जिम्मेदारी है तो दो नंबर काज दो नंबर जिम्मेदारी वहयूहुम और नंबर तीन वअल्लिमूहुम तीन नंबर जिम्मेदारी सब तक ही बड़ो जिम्मेदारी हो लो कि छात्रों मदरसत आवार पोरे छात्रों मदरसत आवार पोरे वो तो धानेर सीजन ऐसे एक मास शिक्षा ना
एक मास क्लास ना धाने चंदा हो दाने चंदा होइबो वादर सीजन आइसे 15 दिन पर्यंत छात्र कोनो कोड़ा लिखा ना वादर जुन्ने चंदा होइबो। मेरे भाइयों अगर ये बच्चे चंदा करेंगे तो पढ़ाई कैसे होगी। अल्हम्दुलिल्लाह अपना रार ए मदरसा के नियम हमारे मौलाना फखरुद्दीन साहब नाम नहीं दरबारी असलम तान हुनाई सुन बड़ो भालो लगसे कि अमार मदरसा शिक्षक ओ जे शिक्षक के नियुक्ति देवाओ जिस शिक्षक को यहाँ बहाल किया जाता है एक नंबर शर्त हो लो कि चंदा फोरा का अपना रार काम ना चंदा अमरा फोर मो अपना रार काम तो हो लो दिन रात छात्रों को पढ़ाना तरबियत देना बेसी तकी बेसी शिक्षा की रकम छात्रों भित्रे आएगो बेसी तकी बेसी छात्रों की रकम आगे बढ़ो ये चिंता और टेंशन हुजूर लोगों का है। और माल जमा करना मदरसे के लिए चंदा करना ये कमेटी के लोगों का काम सही माने में यही सिस्टम और यही तरीका हर मदरसे में होना चाहिए। अमी देखता कि ए सिस्टम के खूब भालो पैसी मैं आप लोगों को धन्यवाद देता हूँ शुक्रिया अदा करता हूँ मुबारकबादी पेश करता हूँ। आप लोगों को अल्लाह और तरक्की अता फरमाए और मदरसे को और खूब आगे ले जाने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। तो तीन नंबर जिम्मेदारी है स्टूडेंट को इल्म देना एकोन ओई जिम्मेदारी का होलो हुजूर ओकलो जिम्मेदारी शिक्षक के जिम्मेदारी टीचर की जिम्मेदारी एक काज का असले टीचर काज ओई मदरसा असातजा किराम एक जन उस्ताद जलालिया खोड़िया ऐसोन तैन भलो मते जाने के जलालिया फोड़ार गैर हाजरी का ना हुजूर जोदी काजपुर से ते अपने बृहस्पति वाले जॉब का और शुक्रवार बिकाले आउट का ना होले अपना जोदी छुट्टी लागे तो दरखास्त दो का और छात्रों लागे तो एक बारे छुट्टी ना पूरा बच्चरो जोदी 25 दिन एब्सेंट हो जाए एक स्टूडेंट का जोदी 25 दिन एब्सेंट हो जाता है तो उसको वार्षिक परीक्षा देने का अधिकार नहीं होता वो मदरसा से उसका बहिष्कार हो जाएगा उसको निकाल दिया जाएगा। कोई बच्चा वहाँ जल्दी एब्सेंट नहीं करता है गैर हाजिरी नहीं करता है अमर ओए मदरसा असातजे किराम अपना रा के छात्रों से कंट्रोल हिसाबे के बारी जावा एक बारे निशे बारी बिया से भाई जब शादी है तो अपना बच्चा को जोदी आप शादी में बुलाते हैं ते जे दिन बच्चा छुट्टी होए वो बकरीदे छुट्टी शशमाही परीक्षा छुट्टी वार्षिक परीक्षा छुट्टी एक छुट्टी जमानत अपने बिया रखो ये पढ़ाई के बीच में शादी होगी एक हिब्ज का बच्चा हिब्जे छात्रों एक सप्ताह के लिए जोदी बारी जाएगा तो कम से कम 3 सप्ताह की पढ़ाई का खती और नुकसान 3 सप्ताह की पढ़ाई का खति और नुकसान होगा। असातजे किराम ए जे बच्चा बुला ए जे छात्र बुला अपने अपना रा निजर से ले बुझिया अपना लड़का अपना बच्चा समझकर इसको शिक्षा देंगे अल्लाह आपकी जरूरत को पूरा करेगा अल्लाह आपकी जरूरत को पूरा करेगा। ए जे छोटो छोटो बच्चा मदरसा छात्रों मदरसा की रकम इनकम हो एक बिल्कुल आसान एक काम सिस्टम को देते ये तो छोटा सा बच्चा है भाई मेरी बात समझ में आ रही है नहीं आ रही वो तो बुझ रहा नहीं ना बुझ रहा नहीं अच्छा वो तो छोटा बच्चा से 8 बच्चों 10 बच्चों 12 बच्चों बालिग ना जवान ना उनर तो एक बारे कंप्लीट वीजा मतलब बोलो कोनो बारिद गेले इजाजत निवार दरकार ना ना वाली छोटो बच्चा से ए मदरसा जे असातजे किराम एक दिन स्टूडेंट को जमा करो जुम्मा का दिन है और बढ़िया से उसको वजू करने का सिस्टम बताओ सुन्नत हिसाबे कीरो को वजू करते लगे बच्चा को सिखाओ और सिखानी पूरे को एक बारी को टारगेट करो कि उमुक बारी जे बेटी मानूस उमुक बारी जे महिला उन्हीं नमाज पढ़े ना कोनो नहीं कोनो सूरते तो खबर पावा जाए नमाज पढ़े ना एक छोटो छात्रों के अपने उनार बारी फटोक का
আর এই ছাত্র গিয়া এ বাড়িত কইব কে চাচি দাদি আজকে আমার উযু, আমার উযু করার একটা তরিকা হিকাইছন, কি রকম উযু করতে লাগে হুজুরে আমারে হিকাইছন, কিন্তু আমার উযুটা শুদ্ধ হইছে কিনা আমি তো পুরা বুঝতাম পারছি না। কিন্তু চাচি আপনার বাড়ি এক লোটা আমারে পানি দরকার, আমি আপনার সামনে উযু করব, আমার যদি কোনো ভুল চুক হইয়া যায়, যদি কোনো মিস্টেক হয়ে যাতা হ্যায়, আপনি তো আমার চাচির লাখান, আপনি তো আমার মায়ের লাখান, আপনি তো আমার দাদির লাখান, আপনার উযুটা তো 100% শুদ্ধ আছে, আমি ছোট বাচ্চা, আমার উযু যদি কোনো মিস্টেক হয় তো চাচি আল্লাহকে বাস্তে আপ আমারে মিস্টেক কো হমকো বতা দেনা, আমি আমার উযুটা শুদ্ধ করব, তাকে উস্তাদ যদি হমসে উযু কা সিস্টেম মালুম করেগা তে আমার ভুল হইতো না। আর যে ছোটা বাচ্চা এক এজেড মহিলা কে পাস, বয়স্ক মহিলা কে সামনে জব সুন্নত কে মুতাবিক উযু করেগা, উনি মহিলা আর মহিলার দিল, পরায় মহিলার দিল বেশি নরম থাকে, যদিও নামাজি না কিন্তু উনার দিলের ভিতরে ঈমান তো আছে, উনার দিলের ভিতরে ঈমান তো আছে। মসজিদ সামনে আমি খোদার কসম খাইয়া কইতাম পারমু কে বাচ্চা জব সুন্নত কে মুতাবিক ওযু করেগা আর ও লেডিস ও মহিলা বাচ্চা কে সুন্নত কে আর বাচ্চা কে ওযু কে সিস্টেম কো দেখেগা তো উসকে চুপ সে অটোমেটিক পানি আয়েগা, উসকে চুপ সে পানি আয়েগা। ইয়া আল্লাহ আমার বয়স 50 বছর, আজ পর্যন্ত আমি অত সুন্দর ওযু করতাম পারি না, আর এ 8 বছর 10 বছরের ছেলে কি সুন্দর হিসাবে ওযু করছে। জব ইয়ে বাচ্চা উস বাড়ি মে যাকর ওযু করেগা তো উস বাড়ি কে লেডিস আর মহিলা কে দিল মে বাচ্চা কি মহব্বত হোগি, বাচ্চা কো পুছেগি প্রশ্ন করেগি কে বেটা তুম কহাঁ পড়তে হো, তুমারে হুজুর কা নাম কিয়া হ্যায়, বেটা তুম খানা খায়ে ইয়া নাহিন খায়ে, তুমার খানি কিতা খাইছো, তো জরুর 10% 20% 150% ও মাদ্রাসে মে ভেজেগি কে আমার তরফ তাকি মাদ্রাসা আমি দান করলাম, আমার যাকাত আছে বাকি রয়েছে আমি মাদ্রাসা যাকাত দিলাম। মেরে আসাতিজা কিরাম ইয়ে তজরবে কি বাত হ্যায় কে ছোটা ছোটা বাচ্চা মাঙ্গনে কে লিয়ে নাহিন ভেজনা হ্যায়, নিয়ত ইয়ে করনা হ্যায় কে মহিলা কা উযু সহি হো জায়েগা, মহিলা কা উযু ভি সহি হোগা আর মহিলা কে দিল মে মাদ্রাসে কি মহব্বত বড়েগি, উনার স্বামী আইলে উনার সেলে আইলে কইবো কে মাশা আল্লাহ মাদ্রাসা তো বড় ভালো শিক্ষা হইতেছে, ও বাড়ি 2 কেজি চাওয়াল আছে যাও তুমি দিয়াও, 10% আছে যাও তুমি দিয়াও, তো মাদ্রাসে কা আয় ইনকাম আমদানি কা সোর্স ভি বড়েগা আর আপকে শিক্ষা কা প্রচার ভি হোগা, লড়কো কো তরবিয়ত ভি মিল জায়েগি, লড়কে কে পিছে স্টুডেন্ট কে পিছে ইতনি মেহনত, ইতনি মেহনত কিজিয়ে, ইতনি মেহনত কিজিয়ে। আজকে তকি আমি নবীজির জমানার ঘটনা কইতেছি না, কো 100 বছর আগের ঘটনা কইতেছি না, বলকে আজকে তকি মাত্র 1-1.5 মাস আগের একটা ঘটনা, পরায় আলিম ওলামা হাফিজ কারি ইমাম সাহেবের মোবাইলে হোয়াটসঅ্যাপ ও ফেসবুকও এই খবরটা নিশ্চয় আইছে আর আপনারা দেখছেন। ওই হিন্দুস্তানের ভিতরে ইন্ডিয়ার ভিতরে সব তাকি বড় মাদ্রাসা, ছাত্রর হিসাবে সব তাকি বড় মাদ্রাসা এশাআতুল উলুম আক্কল কুয়া মহারাষ্ট্র, হজরত মৌলানা গুলাম মোহাম্মদ বুস্তানভি সাহেব দামান বরকাতুহুম ওই মাদ্রাসার জিম্মেদার, ওই মাদ্রাসার কত ছাত্র আছে, ওই মাদ্রাসার খালি হিফজের শাখা 130টা, 130টা ক্লাস আছে, সেকশন আছে খালি হিফজের সেকশন, আর একটা সেকশনও কমসে কম 20 জন যদি একটা সেকশনও থাকে আর 130টা সেকশন আছে, তে আপনারা হিসাব করি লোকা কে কত ছাত্র খালি হিফজ করতেছে। আজকে তাকি প্রায় 14-15 বছর আগে আমি ওই মাদ্রাসাত গেছিলাম, কোরআন প্রতিযোগিতা হয়েছে, জালালিয়ার একজন ছাত্র অন্য শিরকত করছে আর আপনার বরাক বেলির ছাত্র কোন এলাকার ঘর বাড়ি আমি জানি না,
मौलाना मफ्तू आलम बाद टाइम आलिम बुरसोन इफ्ता बुरसोन, किंतु वो जमानत खाली हाफिज आसल उन्हीं पूरा इंडिया एक नंबर पास कोर्स एक बारे फर्स्ट डिवीजन आसाम नाम रोशन कर वही जमानत हजरत मौलाना गुलाम मोहम्मद बुस्तानवी साहब कोयला के मौलाना साहब आप तो जलालिया के टीचर हैं, जलालिया सिक्को जलालिया तो हुजाई में है और हुजाई में बड़े बड़े मालदार लोग हैं, अजमल है, अनवर है, ये है वो है, तो आपके मदरसे में कितना स्टूडेंट हम कोयला के हुजूर ओ 2021 लाखन व 19 लाखन स्टूडेंट आ टाइम कोई सुन कि मौलाना इतना बड़ा बड़ा सेठ है टाका पैसा वाला और मात्र 2000 स्टूडेंट मेरे अक्कल कुआ में खाली आपके आसाम के आसाम स्टेटर खाली आसाम स्टेटर 2800 छात्रों खाली आसाम छात्रों बाकी आर जे स्टेट गुला से समस्त पूरा इंडिया समस्त स्टेटेर छात्रों ओ मदरसा पढ़े तो मौलाना गुलाम मुस्तानी साहेबेर मदरसा आज के तक एक डेढ़ मास आगे एक जन छात्रों असले बिहारे छात्रों और इत्तेफाक ओला के बिहार अमार बाड़ी जे जगह अमार बाड़ी तक 12-13 किलोमीटर दूर ओ छात्रों बाड़ी तार नाम ओलो पूरा कुरान करीम के याद कर सुभान अल्लाह ने मात्र 100 दिन 3 मास 10 दिन 100 दिन भीतरे पूरा कुरान करीम के उन्हीं याद कर से पूरा कुरान करीमेर भीतरे 600 पृष्ठा से और 100 दिन भीतरे यदि कुरान याद करसे ते बुझा गेसे के डेली 6 पृष्ठा 7 पृष्ठा 5 पृष्ठा ओतटुक डेली उनी सबक याद करसे और ए छात्रोटा बहुत जेहन और दिमाग वाला छात्रो ना बहुत भालो जेहन वाला छात्रो ना पोड़ा एकटुक भालो खूब बेसी भालो ना किंतु छात्रों आदत आसे कि खूब बेसी मेहनत करतो खूब बेसी मेहनत करतो मेहनतेर ओतटुक हालत इतना बेसी मेहनत करता था कि उसके उस्ताद से इंटरव्यू लिया कि हुजूर आपका ये स्टूडेंट गरीब स्टूडेंट खाने पीने का भी कुछ नहीं है और मात्र 100 दिनेर भीतरे एक ही रकम हाफिज हो से 100 दिनेर भीतरे की रकम हाफिज हो से तो उसके उस्ताद ने कहा कि इस बच्चे को पढ़ने का इतना शौक था थोड़ा ओतटुक शौक आसे कि कभी कभी ये बच्चा भूख से होता था पेट में खानी नहीं होता था हुजूरे कोई सुन कि मैं उसको बिस्किट का डब्बा देता था बिस्किटेर छोटो पैकेट देता था कि बेटा इसको खा लो उसके बाद में पढ़ना एक दिन पूरे आगामी दिन बाद वाले दिन में उसके पैकेट को हम चेक करते थे तो आगे वाले दिन में एक दिन आगे जो बिस्किट उसको खाने के लिए दिया था वो बिस्किट पॉकेट में मिलता था अरे तुम्हें बिस्किट खाई सो नहीं हुजूर अमी खावार समय पैसी ना अमी खावार समय पैसी ना हदीसेर भीतरे कोई एक जन मुहद्दिसी ने केरामेर अमरा घटना कोर्सी तारीख हिस्ट्री भीतरे घटना गुला माफूर एक जन मुहद्दिस आसला टाइम को एक बच्चर पर्यंत को एक बच्चर पर्यंत रात्रे खानी का निजे खाई सोना खाने के लिए बैठते थे हाथ में किताब होता था वो पढ़ते रहते थे और उनार एक जन गोई नसला एक बहन थी उसकी वो अपने भाई को खाना खिलाती थी और वो पढ़ने में मशगूल रहता था एक जन महती सासला कि वो रोटी नहीं खाते थे वो सत्तू खाते थे आप लोगों के यहाँ सत्तू खाने का रिवाज नहीं है बहुत से लोग सत्तू नहीं जानेंगे हमारे जलालिया मदरसा में बिहार में सत्तू का बहुत रिवाज है मैं बाली से सत्तू लेकर आया था एक जन स्टाफ ने कहा कि हुजूर अपना बाड़ी कोनो संदेश ऐसे नहीं अपना बाड़ी कोनो खास सोशल लिया ऐसे नहीं अभी कोयलम जियो चना चना का सत्तू लेकर आया तो तय कोयला के हुजूर हमारे दीवा अभी खाइए खाइए कितना
मैंने कहा कि गैस का जो बीमारी होता है, चना का सत्तू खाने से गैस की बीमारी में बहुत लाभ होता है। तन कोसम के ठीक आसे हमारे दिमाग तो अमी तारे दिलाईसी दुई दिन तीन दिन पूरे कोयला के हुजूर सत्तूटा तो अमी खैतम पारसी ना अमी तालाबो पलाईसी पोखरी पलाईसी किता लगे पलाएगा क्यों उसको फेंक दिया। तन कोई सुन के सत्तू को जैसे आटा रोटी बनाने के लिए पानी देकर और रोटी बेलती है, हाथ से उसको पतला करती है या बेलन और चौकी पर रोटी बेल के उसको तवा पर देती है, ओए रकम अमी सत्तू का रोटी बनाकर तवा पर दिया, खाने में अच्छा नहीं लगा, खाने में अच्छा नहीं लगा। मेरे भाइयों सत्तू ऐसा नहीं खाया जाता है, जो बिहार यूपी गए हैं गर्मी के दिन में देखा होगा कि सत्तू का शरबत बेचते हैं गिलास में, पानी पानी में सत्तू मिलाकर और उसको शरबत के हिसाब से पीता है, पेट ठंडा भी होता है, पेट भर जाता है और गैस की बीमारी नहीं होती है। खैर तेज जो मुहद्दिस असला टाइम रोटी खाईता ना किता लगी रोटी खाइले एक टुक समय लगे और सत्तू खाइले सत्तू के लिए पानी गिलास में पानी दो सत्तू मिलाओ और शरबत के हिसाब से पी लो। आगे आगे जमाना हमरा घटना हुंसी किंतु ओई जमाना ओला छात्रो ओई बार ओई चिंता फरोका मुश्किल दिमागेर भीतर एक होता का आयतो ना किंतु हमार भाइयो बुजुर्गो और दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह ओई जमाना ओला छात्रो आसुन रात दिन मेहनत करता है, शिक्षा हासिल करता है, इलिम हासिल करता है और तार कोरे मात्र 100 दिन में वो कुरान का हाफिज बनता है, वो कुरान का हाफिज बनता है। ये जो छोटे छोटे बच्चे हैं इंशाअल्लाह उनार उपरे यदि मेहनत करा जाए उनार उपरे यदि मेहनत करा जाए तो निश्चय इंशाअल्लाह 100 दिन 50 दिन के भीतर 70 दिन 80 दिन के भीतर उनारा हाफिज बनते पारबो। ए दुई तीन का होता हो जो मदरसा संपर्क आर शिक्षा संपर्क एकन एकटा होता लास्ट दिया এই কথাটা খাস করিয়া আমার ভাই ও বুজুর্গ ও দোস্ত যদি আপনারা আমার কথা বুঝতেছেন তে এই যে আমি একটা কথা কইতাম আজকালকার যে হালত আর খালি আমার আসামের হালত না পুরা ইন্ডিয়ার হালত আর খালি ইন্ডিয়ার হালত না বলকে পুরা দুনিয়ার হালত পুরা সংসারের হালত ইসলাম আর মুসলমানের জন্য বড় মুসিবতের দিন চলতেছে, বড় সংকটের দিন চলতেছে। আমরা ইন্ডিয়াতে আছি, আমরা সংখ্যাটা কম আছে, আমরা সংখ্যাটা কম 15-17% মুসলমান, বাকি তো গৈর মুসলিম। ওই দেশের মুসলমান যদি পরেশান তো বড় চিন্তার কথা না, চিন্তা তো ওই সময় যে সময় ইসলামী দেশের ভিতরে মুসলিম রাষ্ট্রের ভিতরে মুসলমান পরেশান, মুসলমানের হালত গুলা খারাপ। আপনারা সৌদি আরব যান, সৌদি আরবের মুসলমান ওই জায়গার আলিম ওলামা ওই জায়গার দিনদার উনারা বড় মুসিবত। আপনারা শুনছেন গত বছর সৌদি আরব মে দাওয়াত ও তবলীগ কে কাম কো বন্ধ কিয়া, তবলীগের কাজের উপরে ব্যান্ড, বিলকুল কই তবলীগ কা কাম নেই কর সকতা। সৌদি আরবের ভিতরে আমার কোয়ে কোয়ে একজন ছাত্র আমার আসুন তারা নিজে বয়ান করছেন যে হুজুর আগে তো খুব বেশি পর্দা আনা বর্তা আরবি বেটিকে আমরা দেখতাম না কিন্তু এখন পর্দা না, আস্তে আস্তে পর্দা শেষ হইতেছে। ও তো পিছলে সাল মে রিয়াজ সিজন মানায়া আমরা দেশের কো একজন একটার হিরো হিরোইন যাকর আর ওহা ডান্স কিয়া নাচ কিয়া বড়ে বড়ে শিউখ লোগোনে জুব্বা লাগাকর একাল লাগাকর আর ডান্স দেখা নাচ গান সব দেখা। সৌদি আরবের ভিতরে একটা সিটি নতুন হিসাবে বলতেছে নিয়ন সিটি, আমার একজন ছাত্র কইলো আর এই দেশের একজন বহু বড় আলিম বয়ান করতেন এই যে নিয়ন সিটি এই সিটি যত পাপের কাজ দুনিয়াত আছে সমস্ত পাপের কাজটা এই সিটির ভিতরে হইব আর কোনো বাধা নাই কোনো রুকাবট নাচ গান ডান্স মদ জেনা জুয়া সব জিনিস এই জায়গায় হইব। তো হর জায়গায় কা মুসলমান পরেশান হ্যায়,
কিন্তু আমরা এই দেশের ভিতরে আসি ও হিসাবে আমরা বুঝতেছি যে আমরা ওই দেশের মুসলমান সব থেকে বেশি পরেশান। আমার ভাই ও বুজুর্গ আর দোস্ত আপনারা বিশ্বাস করবা, আপ লোক ইয়াকিন কিজিয়ে, আলহামদুলিল্লাহ অতটুক হওয়ার পরে আলহামদুলিল্লাহ এই দেশের মুসলমান আবু পর্যন্ত বহুত ভালো, বহুত আচ্ছা হ্যাঁ। হাম লোক জব দিল মে আতা হাজ কা সভা কর লেতে হ্যাঁ, জলসা কর লেতে হ্যাঁ, মদরসা বনা লেতে হ্যাঁ, মদরসা চল রহা হ্যাঁ, পুরা সৌদি, দুবাই, শারজা, আবুধাবি, আপ কহীঁ ভি গল্ফ কন্ট্রি মে, সৌদি মে চলে যাইয়ে, ইস তরহ সে কোই দীন কা সভা নহীঁ কর সকতা, দীন কা সভা নহীঁ কর সকতা, ওয়াহাঁ যাকর কোই চন্দা নহীঁ কর সকতা হ্যাঁ। মদরসা কা চন্দা করেগা, পুলিশ যদি পকড় লেগা তো সিধা আপকো জেল মে লে লেগা। তে এ দেশে আবু আলহামদুলিল্লাহ বহুত আজাদি আছে, কিন্তু এ যে নতুন নতুন সমস্যা পয়দা হইতেছে, নতুন নতুন পরেশানি গুলা আইতেছে, নতুন হিসাবে পুরা কৌমি মদরসার উপরে যে পরেশানি আইছে, বা আবার এনআরসির জন্য যে মোকদ্দমা আরম্ভ হয়েছে, হিয়ারিং আরম্ভ হয়েছে, আল্লাহ বেহতর জানে বাদ মে চলকর কিয়া হোগা। পরায় মুসলমান দেখা যায় চায় কি হোটেল মে যাকর, চায় কে দোকান মে, মিষ্টি কে দোকান মে যাকর এক সাথ মে 8-10 মুসলমান বৈঠতা হ্যায়, আর খালি ইহি চিন্তা কে এক গভর্নমেন্ট বোনার পরে, উমিক গভর্নমেন্ট আওয়ার পরে মুসলমানের হালতটা খারাপ হয়ে গেছে, মুসলমানের হালতটা খারাপ হয়ে গেছে। আমার ভাই ও বুজুর্গ ও দোস্ত খালি এ কথাটা হওয়ার বাদে হালত শুদ্ধ হইব না। কি কাজ করতে লাগে ও এক দুইটা কাজ আছে, হাদিসের রোশনি আমি আমার আপনার সামনে বয়ান করব আমার কথাটা শেষ। একটা হাদিস আছে হযরত আবু দর্দা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, ওই হাদিসের রাবি তাইন বয়ান করছেন, আল্লাহ রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম কইলা, আল্লাহ রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম কইছেন, ইন্নাল্লাহ আযজা ওয়া জাল্লা ইয়াকুল, আল্লাহ কইতেছে, আল্লাহ কইতেছে জিস হাদিস কে আগে মে ইন্নাল্লাহ আযজা ওয়া জাল্লা ইয়াকুল আতা হ্যায়, উস হাদিস কো হাদিসে কুদসি কাহা জাতা হ্যায়, হাদিসে কুদসি বড় দামি হাদিস। আল্লাহ রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম বয়ান করছেন, আল্লাহ কইতেছে, আনাল্লাহ লা ইলাহা ইল্লা আনা, আমি আল্লাহ, আমার ছাড়া আর কোনো আল্লাহ নাই, মালিকুল মুলক, সমস্ত দেশের মালিক আমি, সে কইতেছে আল্লাহ কইতেছে, মালিকুল মুলক, মালিকুল মুলুক, এ দেশে সমস্ত দেশের ভিতরে পুরা সংসারের ভিতরে যত রাজা মহারাজা মন্ত্রী মিনিস্টার আছে সব রাজা মহারাজা মন্ত্রী মিনিস্টারের মালিক বাদশাহ রাজা আল্লাহ কইতেছে কে সব রাজা আমি, সবর মালিক আমি। বাদে আল্লাহ কইছেন, ইন্নাল ইবাদ ইদা আতাউনি হাওয়ালতু কুলুবা মুলুকিহি আলাইহিম বিররাহমাতি ওয়ার রাহমা, ও আমার মুসলমান বান্দা, হামারা মুসলমান বান্দা জব ইবাদত করতা হ্যায়, বন্দগি করতা হ্যায়, হামারি ইতাআত ফরমাবরদারি করতা হ্যায়, নামাজ পড়তা হ্যায়, দান খায়রাত করতা হ্যায়, কুরআন কি তিলাওয়াত করতা হ্যায়, তে দেশের যে মন্ত্রী মিনিস্টার রাজা মহারাজা সিএম পিএম, আল্লাহ নে কহা কে আমি উনারার দিলের ভিতরে মুসলমানের প্রতি মহব্বত নরমি মায়া পয়দা করে। জব মুসলমান আল্লাহ কি ইবাদত করতা হ্যায়, আল্লাহ মন্ত্রী মিনিস্টার কে দিল কো নরম কর দেতা হ্যায়, উসকে দিল মে মুসলমানো কি মহব্বত কো ডাল দেতা হ্যায়। তারপরে আল্লাহ কইছেন, ওয়া ইন্নাল ইবাদ ইদা আসাউনি হাওয়ালতু কুলুব মুলুকিহিম আলাইহিম বিসখতাতি ওয়ান নিকমা, জব মুসলমান গুনাহ কা কাম করতা হ্যায়, পাপের কাজ করে আল্লাহ কি নাফরমানি করতা হ্যায়, জিনা করতা হ্যায়, জুয়া খেলতা হ্যায়, মদ খাতা হ্যায়, মা বহিন পর্দা কো ছোড় দেতি হ্যায়, নামাজ কো ছোড় দেতি হ্যায়, রোজা কো ছোড় দেতা হ্যায়, যাকাত দেনা বন্ধ কর দেতা হ্যায়,
अल्लाह की जब नाफरमानी होती है, गुनाह और पापिर काश्ता बेटी हो जा, अल्लाह ने कहा कि ओ जमाना ए देशेर जे मंत्री मनिस्टर उनारा दिल दिले बितरे, मैं सख्ती और उसके दिल को टाइट कर देता हूँ, सख्त बना देता हूँ। फसानूहुम सू अल अदाब, मुसलमान जब गुनाह का काम करेगा, मासियत पाप का काम करेगा, तो मंत्री मिनिस्टर चीफ जस्टिस ऐसा ऐसा नियम और कानून बनाएगा कि मुसलमान समस्या में पड़ जाएगा, संकट में मुसीबत में पड़ जाएगा। मेरे भाइयों, उदाहरण देने से बात लंबी होगी, एक बार मुख्तसर हिसाब से उदाहरण न दिया पर्यटन। उदाहरण तो लो कि जब एनआरसी का काज चल रहा था, आज से 3-4 बच्चर आगे समस्त मुसलमान को परेशानी हुई। एक अगर मुसलमान और हेयरिंग में से लखीमपुर हेयरिंग में से दोगड़ी गया, ग्वाल पड़ा गया, जैसे लक्ष्य नहीं जवा लक्ष्य नहीं जवा लक्ष्य, बहुत मुसलमान अपनी औरत को वाइफ को लड़की को लेकर जा रहा है, रास्ता में एक्सीडेंट भी हुआ, कितना मुसलमान मर भी गए, अल्लाह सबको बेइज्जत नसीब करे। तो इतना परेशान थे, जगह जगह आलिम उलमा ने वाज किया, दुआ दरूद की मजलिस हुई, खत्म पढ़ा गया, माँ बहन ने रोजा रखा, कुरान खत्म करके, यासीन खत्म पढ़ के, खत्मे यूनुस करके, रो रो कर दुआ किया। अल्लाह ने एनआरसी का जो लिस्ट आया, इतना माया किया कि मुसलमान जो तो पाप से मुसलमान ने जितना सोचा था, अल्हम्दुलिल्लाह उससे अच्छा एनआरसी का लिस्ट आया, बिल्कुल 100% कोनो शकर होता रहा। माशाल्लाह, वो चंदा ऐसे अल्लाह ताला जज़ाए खैर काम करो, बेहतरीन बंदा का फरमा देने वाले की मुराद को अल्लाह पूरी फरमा। तो अब्दुल बासित 2000 टका दीवा, माशाल्लाह, अल्लाह ताला उनार कारोबार बिक्रे को बरकत दान करो। अजीजा बेगम साहिबा 1 बैग सीमेंट दीवा, अल्लाह ताला कबूल फरमाए और उसकी जरूरत को पूरी करे। नाजिमुद्दीन अहमद सीमेंट नाजिमुद्दीन बरस होगा। अमी कुत असलम के एनआरसी लिस्ट आई से बाद में मुसलमान इतना खुश हुआ एनआरसी लिस्ट और आगे मस्जिद बोल दुआ दरूद बेसी कुरान खत्म चलते से खत्म यूनुस चलते से एनआरसी लिस्ट और पोरे अमरा ओला बेमानी कुर्सी ओला बेमानी कुर्सी के जो अब तक नमाज पढ़ रहा था उसने नमाज पढ़ना भी छोड़ दिया। ना फरमानी गुनाहेर काज पापेर काज आरंभ हो इसे अल्लाह ताला ने वही चीफ जस्टिस रंजन गोगोई साहब अल्लाह ने उनके दिल को टाइट कर दिया और तार पोरे बाबरी मस्जिद का जो फैसला आया एक बड़े मुसलमान मिजाज और मुसलमान चिंता और मुसलमान के हफ्सों एक बारे 100% खिलाफ। वही रंजन गोगोई चीफ जस्टिस एनआरसी का इतना अच्छा फैसला कर रहा है और वही बाद में जाकर बाबरी मस्जिद का इतना गलत फैसला कर रहा है। यदि कहा जाए तो गलत, नहीं तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, बिल्कुल हम लोग सब मान रहे हैं। मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, ये क्यों हुआ? हम लोगों के पाप और गुनाह के हमारा पाप और हमारा गुनाहगर कारण। तो जब गुनाह का काम होता है अल्लाह मंत्री मिनिस्टर के दिल को टाइट कर देता है। एकों वर्तमान के जो मंत्री मिनिस्टर उनारा दिल एक बारे सख्त एक बारे टाइट से किंतु हमारा कृपा करता हमारा उन्हें जिन्होंने बदुआ पड़ता है अल्लाह उमुक मंत्री को अपने हलाक करी दुख का ध्वंस करी दुख का उन्हें के मौत दुख का उन्हें गुस्ती के अपने शेष करी दुख का। खबरदार मुसलमान तरीका ना। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाली देने वाले को गाली नहीं दिया,
पत्थर मारने वाले को आपने बद्दुआ नहीं दी, दुश्मन को भी आपने दुआ दिया। हदीसे बिद्रे अल्लाह बयान करसुम फला तसगुलु अनफुसकुम बिद्दुआए अलैहिम। ए मुसलमानों, यदि तुम्हार उपरे कष्ट ऐसे से समस्या ऐसे मुसीबत ऐसे, खबरदार खबरदार, कोनो मंत्री के लिए कोनो मिनिस्टरे जुन्ने कोनो एमपी एमएलए जुन्ने कोनो दिन तुमरा बद्दुआ करो, कोनो दिन बद्दुआ करो ना, बद्दुआ करले मुसीबत बेसी होइबो, समस्या बेसी होइबो। की काज करता बाद में अल्लाह ने बयान किया वशगुलु अनफुसकुम नंबर एक, जब मुसीबत का समय आ जाए, कष्टों और परेशानी का टाइम आ जाए, मदरसा उपरे परेशानी, वोटर लिस्ट उपरे परेशानी, जगह जगह उच्चित होते थे ए परेशानी, अल्लाह ने कहा कि कोई जमानत तुम्हारा बेसी बेसी अल्लाह जिक्र हो, अल्लाह को याद करना, अल्लाह ला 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 ला, चल रहे हैं, दुकान जा रहे हैं, अपना मार्केट जा रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, व्यवसाय कर रहे हैं, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहू अकबर, सबको याद है मेरे भाइयों, बेसी से बेसी अल्लाह का नाम लो, बेसी से बेसी अल्लाह का जिक्र करो। एक जन गरीब मानुष यदि कोनो कंजूस के दरवाजे पर जाता है, कोनो फकीर के दरवाजे पर जाता है और बार बार कहता है कि उमुक शेख साहब, उमुक हाजी साहब, अपने बोलो भालो, अपना कास्टा भालो, अपना दिल का भालो, वो फकीर है, कंजूस है, गरीब आदमी जब बार बार उसका प्रशंसा और तारीफ करता है तो फकीर आदमी भी दो टाका, चार टाका, पाँच टाका उसको भिक्का दे देता है। हमरा यदि बार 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 अल्लाह नाम लेता डेली के डेली हजार हजार बार अल्लाह नाम लेता, अल्लाह हम लोगों को भीख नहीं देगा, अल्लाह ये समस्या बोला शेष कुर्बो नहीं, अल्लाह मुसीबत को दूर करेगा। मेरे भाइयों, जिक्र की मजलिस कायम करो, प्रत्येक का मस्जिदों सब तक कम से कम एक दिन अल्लाह के वास्ते जिक्र की मजलिस करो, मदरसे में जिक्र की मजलिस हो, घर में देसी समय यदि पावा जाए ना, कोनो बुजुर्ग खासे बैठ हो या पाँच मिनट दस मिनट पूरा जिक्र यदि हमरा पारी ना, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, एक सौ बार पंचाश बार जोतुटुक पारी, इल्लल्लाह इल्लल्लाह जोतुटुक पारी, ओ यदि पारी ना, चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह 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 अल्लाह, पाक ना पाक हर हालत में कर सकते हैं, वजू बेवजू हर हालत में अल्लाह को याद कर सकते हैं। हाँ, यदि लेटरिन में बाथरूम में गए हैं उस हालत में नहीं करना है, तो हर हालत में अल्लाह को याद करो, अल्लाह मुसीबत को दूर करेगा। नंबर एक, दो नंबर वक्त तजर्रो, तजर्रो मतलब बोलो आजीजी इनके साथ, अमी इच्छु ना, अमार कोनो हैसियत ना, ऐ अल्लाह अमार कोनो भेलू ना, अल्लाह के सामने दो रकात सलातु तौबा पढ़ के और हाथ उठाइए, दुआ कीजिए, हम दिया हमारा दुआ करता, 24 घंटा में 5 मिनट निकाल कर दो रकात सलातु तौबा पढ़ के। मेरे नौजवान साथियों, खास करके आप लोग, ये जो मुरब्बी लोग हैं, 10 बच्चों 20 बच्चों और पूरे 30 बच्चों और पूरे के मुरब्बी बाकी रोगो कोनो गारंटी ना, किंतु जमाना और युग तो आप लोगों का आएगा, अपना राज्य की होए वो ना होए वो अल्लाह बेहतर जानता है। अल्लाह के वास्ते 5 मिनट टाइम निकालो और सलातु तौबा पढ़ के रो रो कर अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह मुसीबत को दूर करेगा। खोरबा तो इंशाल्लाह वाज होगा, बहुत आप लोग वाज सुनेंगे, हो सकता है शिन्नी भी खाकर जाएं।